الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف کا ہر طرح کی حمد و ثنا کا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا اس کی اپنی بندگی کو ہماری اپنی زندگی کا مقصد قرار دیا اور اسی بندگی پر اس دنیا میں ایک بہتر زندگی دینے کا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے نوازنے کا وعدہ فرمایا ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے زندگی کے ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کا طریقہ ہم اور آپ کو سکھایا، زندگی کے ہر مسئلے میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی تلاش کرنے کا سلیقہ ہم اور آپ کو بتلایا، اور جو تعلیمات لے کر آئے خود اس پر آپ نے عمل کر کے دکھلایا، اور رہتی دنیا تک کے لیے اپنے آپ کو ایک بہترین نمونہ اور ایک اسوہ بنا کر پیش فرمایا کہ جب کبھی ہماری زندگی میں کوئی ضرورت محسوس ہو رہنمائی کی، ہم آپ کی شخصیت کو دیکھ لیں، آپ کی سیرت کو دیکھ لیں، آپ کی زندگی کے حالات کو دیکھ لیں، آپ کے اقوال اور فرمودات کو سن لیں، تو وہ ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے کافی ہو جائیں۔ حاضرین گرامی، صحیح بخاری و مسلم کی ایک روایت ہے، حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسبع، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سات باتوں کا حکم دیا، یعنی سات باتیں بتائیں کہ جن پر ہم اور آپ کو عمل کرنا ہے اپنی زندگی میں، جن کا خیال ہمیشہ ہم اور آپ کو رکھنا چاہیے۔
उन सात बातों का तज़किरा करते हुए हजरत बरा इब्ने आज़िब ने एक चीज ये भी जिक्र की, वनसरिल मज़लूम, अल्लाह के नबी ने हम और आपको मजलूम की मदद करने का भी हुक्म दिया है। कुरान सुन्नत की तालीमात की रोशनी में यह मसला बड़ा अहम है कि जब समाज में किसी पर जुल्म हो, किसी भी इंसान पर ज़ियादती हो, तो फिर उस मजलूम की मदद करना यह समाज पर फर्ज है, फर्ज किफाया है। फर्ज किफाया का मतलब यह होता है कि अगर समाज में से कोई उस मजलूम का साथ देता है, उस पर होने वाले जुल्म को रोकने की कोशिश करता है, मजलूम का सहारा बनता है, तो फिर यह फर्ज पूरी उम्मत की तरफ से अदा हो जाता है। और अगर मजलूम पर जुल्म हो रहा है लेकिन कोई उसकी ताईद करने के लिए तैयार नहीं, मजलूम के साथ खड़े होने के लिए तैयार नहीं, जालिम को रोकने के लिए तैयार नहीं, तो फिर सारी उम्मत किताब और सुन्नत की तालीमात की रोशनी में गुनहगार होती है। इसका मतलब यह हुआ कि दुनिया में कहीं भी जुल्म होता हो जो हमारे अतराफ अकनाफ हैं और हमारे और आपके इख्तियार में यह बात हो कि हम जालिम को रोक सकते हैं या जुल्म करने वाले को मना कर सकते हैं, मजलूम का साथ दे सकते हैं, मजलूम का हाथ पकड़ सकते हैं, ऐसी सूरत में अगर हमने मदद नहीं की तो फिर इस्लामी शरीयत की नजर में पूरा समाज, पूरे मुसलमान गुनहगार होंगे। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में इस बात का हुक्म दिया कि वह नसरुल मज़लूम, मजलूम की भी मदद की जानी चाहिए। यह किताब सुन्नत की तालीमात में से बड़ी अहम तालीम है। हाजीन गिरामी, ये बात हम और आप जानते हैं कि जुल्म समाज में कई तरह से होता है। इस वक्त आप जानते हैं बैनुल अक़वामी सतह पर इसराइल और फलस्तीन का मसला, ये भी जुल्म की एक लंबी दास्तान है, बड़ी लंबी कहानी है। और ये जुल्म वहीं तक नहीं है बल्कि हमारी अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में भी बड़ा जुल्म हम करते हैं। और एक बात याद रखें हम और आप कि किताब और सुन्नत की तालीमात हम और आपको ये बताती है, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने से छोटों पे जुल्म करते हैं, हम आपस में जुल्म करते हैं, तो फिर जुल्म की सजा के तौर पर बड़े जालिमों को अल्लाह ताला हम पे मुसल्लत करता है। इसीलिए यह मसला हम सब का है, एक तो इसलिए कि क़िबला अव्वल का मसला और दूसरे इसलिए कि हमारी अपनी जिंदगियों के रोजमर्रा के मामलात से जुड़ी बात है कि हमारे और आपके समाज में जहां कहीं किसी पर भी किसी भी किस्म का जुल्म हो रहा हो, कोई शौहर अपनी बीवी पे जुल्म कर रहा है, कोई बीवी अपने शौहर पे जुल्म कर रही है, कोई भाई अपने भाइयों पर या बहनों पे जुल्म कर रहा है, या कोई एक रिश्तेदार किसी दूसरे रिश्तेदार पे जुल्म कर रहा है, कोई ताकतवर साहब इख्तियार साहब इख्तदार अपने मातहतों पर जुल्म कर रहा है। और कई बार ऐसा भी होता है, ये गलत आमतौर पर लोगों का जहन नहीं जाता, कई बार छोटे लोग बड़े लोगों पर जुल्म कर बैठते हैं। जुल्म हमेशा ताकतवर ही नहीं करता, कई बार छोटे लोग बड़े लोगों पर भी जुल्म कर बैठते हैं। जुल्म जहां कहीं हो, जैसा भी हो, इस्लामी शरीयत मुझको और आपको यह बताती है कि मजलूम की मदद करने की फिक्र हमारे और आपके समाज में किताब और सुन्नत की एक ऐसी तालीम है कि हर हाल में हमें उसका ख्याल रखना चाहिए। और उसकी इब्तिदा कहां से होती है? सबसे पहले अपने नफ्स से होती है कि अपने आप को जालिम बनाने से बचाओ, खुद जुल्म करने से बचो। तुम्हारी जात से, तुम्हारी शख्सियत से किसी आदमी की हक तल्फी नहीं होनी चाहिए, किसी पे जुल्म नहीं होना चाहिए, किसी पे ज्यादती नहीं होनी चाहिए। अपनी जात से आगे अपना घर, अपना समाज, अपनी बस्ती, अपना मोहल्ला, खानदान, कबीला और फिर दुनिया में जहां कहीं जहां तक तुम्हारी पहुंच है, अगर किसी मजलूम को देखते हो तो मजलूम का सहारा बनने की कोशिश करो। हाजिर गिरामी, आज के इस खुतबे में मैं आप हजरात और ख्वातीन के सामने कुछ उन सूरतों को जिक्र करना चाहता हूं। अगर हम मजलूम की मदद करना चाहें तो फिर हम कैसे मजलूम की मदद करें? यह बात तो हमें मालूम हो रही है कि मजलूम की मदद करना है, लेकिन सवाल यह है कि मजलूम की मदद कैसे करनी चाहिए। किताब और सुन्नत में मुझको और आपको बहुत सारी बातें बताई गई, उनमें से कुछ मुंतखब और नुमाया बातें आपके सामने मैं रखने की कोशिश करता हूं। इन बातों को आप हमेशा के लिए याद रखिए कि इनसे अल्लाह की बंदगी करने के रास्ते हमारे सामने खुलते हैं। समाज में एक जालिम है, एक मजलूम है, वो उन दोनों का मसला है। उसके साथ हमारे लिए मसला यह है कि हम उस मामले में अपना किरदार अदा करके अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब और महबूब बंदे बन सकते हैं। इस सिलसिले में सबसे पहली बात, मजलूम की मदद करना चाहते हैं हम और आप और करना है हम और आपको, तो फिर सबसे पहली बात यह है कि जालिम और मजलूम की पहचान सही होनी चाहिए।
सबसे पहले मजलूम को पहचानने की कोशिश करो। देखिए हमारे समाज में एक बहुत बड़ी कमजोरी, वो क्या है, जो आदमी हमें आकर अपना किस्सा सुनाता वही मजलूम है और सामने वाला जालिम है। हमारा अपना रिश्तेदार खानदान कबीले का वो अगर सुनाता वही मजलूम है, सामने वाले जालिम है। और इतना ही नहीं, जिस आदमी के अंदर प्रोपेगेंडा करने की सलाहियत है, जो जितना प्रोपेगेंडा करे वो उतना बड़ा मजलूम है। और जैसे आज आप देखते हैं ना, जालिम जुल्म कर देता है, मीडिया के सहारे खुद मजलूम बन जाता है, जुल्म खुद करता है, मीडिया का सहारा लेकर मजलूम भी बनता है। इसलिए सबसे पहली बात इस्लामी शरीयत की ये याद रखना अल्लाह के बंदो, कई बार ऐसा होता है कि जालिम जुल्म करके मजलूम बन जाता है और मजलूम पहले जुल्म सहता है और उसके बाद जालिम होने का टैग अपने ऊपर लेकर जीने पे मजबूर होता है। इसलिए किताब सुन्नत की तालीमात आपको ये सिखाती कि सबसे पहले जालिम और मजलूम को पहचानने का काम करो। वो नहीं जो मजलूम बनकर आ गया, वो नहीं जो रोता हुआ आ गया। आपको मालूम है हजरत अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम, सुनन की रिवायत है, फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे यमन की तरफ काजी बनाकर भेजा। और जब आपने मुझे काजी बनाकर भेजा तो आपने मुझे नसीहत की कि ऐ अली, ख्याल रखना, जब दो झगड़ने वाले तुम्हारे सामने आकर बैठे ना तो एक आदमी की बात सुनकर फैसला मत कर देना। दो आदमी अपना मसाला लेकर पहुंच रहे हैं या कोई एक भी आपके पास आ रहा है, तब भी हदीस में दो लोगों का जिक्र है, कहा दो लोग आ गए और आने के बाद एक आदमी अपनी बात सुना रहा है, सिर्फ एक आदमी की बात सुनकर फौरन फैसला मत सुना देना जब तक कि दूसरे आदमी की बात ना सुन लो। दोनों तरफ की बात सुनोगे तो फिर तुम्हारे अपने फैसले का हकीकत से करीब होना ज्यादा मुमकिन है। हजरत अली इब्ने अबी तालिब फरमाते हैं कि मैंने अपनी जिंदगी भर के लिए इस तालीम को अपने साथ ले लिया, उसका नतीजा यह हुआ कि हमेशा फैसला करने में मुझे बड़ी आसानी हुई। इस्लामी शरीयत की नजर में मजलूम को, जालिम को पहचानने का तरीका यह कि आप हमेशा तरफ़ैन की बात सुने, हमेशा दोनों के मामलात को देखें, हमेशा दोनों तरफ की बात देखें। और कई बार ऐसा होता है कि एक आदमी हम तक पहुंचता है, दूसरा नहीं पहुंचता, या एक तक हमारी पहुंच है, दूसरे तक हमारी पहुंच नहीं। तो फिर आप यह भी ना तय करें, चूंकि मुझे इतना मालूम है, जितना मुझे मालूम है उसकी रोशनी में मैं ये राय रखता हूं, गलत है आपका राय रखना। आपकी जिम्मेदारी बनती है कि अगर आप किसी मसले को ले रहे हैं, दोनों तरफ की बातें ले, तभी जाकर आप कोई राय कायम करें। जालिम और मजलूम की पहचान आज के समाज का बहुत बड़ा मसला, प्रोपेगेंडे का यह दौर, मीडिया का यह दौर, और लोगों के अंदर एक दूसरे के साथ दुश्मनी निभाने का दौर। लड़ते दो हैं और दोनों से दुश्मनी वो सारे लोग निकाल लेते हैं जिनके पुराने हिसाब बाकी हैं। आपकी मुझसे नाराजगी है, किसी ने मेरी शिकायत की, आपको मौका मिल गया, आप मेरे बारे में बोलते फिरे, या आपकी नाराजगी मेरे सामने वाले भाई से है, मौका मिल गया, मैंने आके शिकायत की, अब आप उसकी बुराई करते हुए फिर रहे, गलत करते हैं आप। इस्लामी शरीयत आपको बताती है कि आपको मामला मजलूम और जालिम को पहचानने का सबसे पहले करना चाहिए। इमाम इब्ने हज्म ने अपनी किताब मोहल्ला में इसी हदीस के सिलसिले में एक बात लिखी है कि हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में एक आदमी आया और आकर हजरत उमर के पास शिकायत की, कहा फला आदमी ने मुझ पर जुल्म किया है और इतना जुल्म किया, इतना बुरा मारा है कि मेरी एक आंख निकल गई, मेरी एक आंख फूट गई है, बर्बाद कर दी मेरी एक आंख उसने। हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने सुन लिया, फैसला नहीं किया, सुन लिया, देख रहे हैं आंख फूटी हुई है, हम भी वही ना देखते, जालिम ने कितना बुरा मारा है, जालिम ने कितना बड़ा जुल्म कर दिया, आंख फोड़ दिया। हजरत उमर ने फैसला नहीं किया। उस आदमी ने कहा कि उमर, कि आपको अभी भी गुस्सा नहीं आया, एक आदमी मेरी आंख फोड़ दिया। हजरत उमर ने कहा कि नहीं, मामला यह है, मैं देखना चाहता हूं सामने वाले को तुमने कितना मारा है, कहीं उसकी दो आंखें तो तुमने नहीं फोड़ दी। इब्ने हज्म कहते हैं, इब्ने हज्म ने रिवायत नकल की, हजरत उमर ने उस दूसरे आदमी को बुलाया तो अमलन देखा कि दूसरी आंख भी उसकी फूटी हुई, दोनों आंखें फूटी हुई। तो एक आंख फोड़कर आने वाला आदमी जरूरी नहीं कि वही मजलूम हो, सामने वाला उससे बड़ा मामला, उससे बड़ा मजलूम हो सकता है। इसलिए मजलूम की मदद करने के बाद में सबसे पहली बात यह है कि हम और आप मजलूम की सही पहचान करें, मजलूम की सही पहचान करें। प्रोपेगेंडे के इस दौर में और इस दौर के अंदर जो बातें फैलाई जाती, सच को झूठ, झूठ का सच, और बड़े बड़े इदारे, बड़े बड़े मुल्क, बड़े बड़ी न्यूज एजेंसियां, सब के सब आप अगर ये देखना चाहें पता चलेगा कि झूठ की तिजारत करते हैं। सुभान अल्लाह, यमन के एक बहुत बड़े आलिम दीन शेख मुकबिल रहमतुल्लाह अलैह, वो एक बात कहा करते थे कि तो जो आदमी झूठों की सोबत इख्तियार करना चाहता है,
यानी झूठों की सोहबत को इख्तियार करना चाहता है उसको चाहिए कि न्यूज़पेपर पढ़ लिया करे। वो जमाना न्यूज़पेपर का था जब उन्होंने कहा। वजह क्या है? वजह यह है कि आज जिसे हम न्यूज करते सिर्फ न्यूज नहीं है, यह बाकायदा जहन साजी का, लोगों के जहन फेरने का, लोगों के जहन बदलने का, और एक मुल्क के खिलाफ दूसरों के जहन साजी करने का, एक ग्रुप के खिलाफ दूसरों के जहन साजी करने का, एक मसलक के खिलाफ दूसरे के जहन साजी करने का एक बहुत बड़ा हथियार है। इसीलिए अपनी अकलें लोगों के हवाले मत करो। अल्लाह ने जो अकल समझ बूझ दी है उसकी रोशनी में किताब और सुन्नत की इन तालीमात को अपना कर सबसे पहला काम यह करो कि मजलूम की सही पहचान मुतय्यन करो। यह पहला काम है जो हम और आपको करना चाहिए। दूसरी बात, हम अगर हमारे ऊपर जो वाजिब होती है या मजलूम की हम मदद करना चाहे तो जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए, जब कभी जुल्म का कोई वाकिया हो, कोई भी हादसा झगड़ा हुआ, कोई मामला हुआ, जुल्म का मामला हो, तो सारे लोग गैर जानिबदार रहें यह दुरुस्त नहीं। सबके सब ला ताल्लुक हो जाए, किसी का कोई ताल्लुक नहीं, ये उसका उसका मामला, हम क्या करें, हमारा क्या लेना देना, वो दोनों हैं अपना समझ लेंगे। इस्लामी शरीयत ये कहती है अगर किसी आदमी पे जुल्म हो रहा है ऐसी सूरत में जालिम को रोकने की फिक्र करनी चाहिए। ये नहीं कि आप सिर्फ गैर जानिबदार होकर खामोशी इख्तियार करके बैठे रहें, इस्लामी शरीयत की नजर में ये गलत है। सुनन इब्ने माजा की एक रिवायत और उससे पहले मुसनद अहमद की रिवायत आपको सुनाता हूं। मुसनद अहमद वगैरह की रिवायत है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी कौम के अंदर कोई बुराई की जाए और बुराई करने वाले से ज्यादा आम लोग ताकतवर हैं, यानी इसका मतलब यह हुआ कि वो बुराई करने वाले जुल्म करने वाले को रोक सकते हैं, आप कमजोर हैं तो बात अलग है, लेकिन बुराई हो रही है, जुल्म किया जा रहा है और आप जालिम से ज्यादा ताकतवर हैं और फिर आप उसका हाथ नहीं पकड़ते, नहीं रोकते, खामोश रह जाते हैं, गैर जानिबदार बने रहते हैं, मेरा इस मामले से कुछ लेना देना नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया यूशिकु अन यउम्महुमुल्लाहु बिइकाब, करीब है कि अल्लाह का अजाब आएगा तो सिर्फ जालिम पर नहीं, जालिम के साथ इन खामोश रहने वालों पर भी अल्लाह का अजाब आएगा। इस्लामी शरीयत की दूसरी अहम तालीम यह कि आदमी को चाहिए कि वो जब इस्तेआत रखता हो जालिम को रोकने मना करने की और वो ये देख रहा है कि कोई नहीं रोक रहा है तो वो आगे बढ़े और जालिम को रोकने की कोशिश करे। इस्लामी शरीयत की ये बड़ी अहम तालीम है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनन इब्ने माजा में ये वाकया मरवी है कि नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा जो हबशा हिजरत करके गए थे, जब वापस लौट कर आए तो अल्लाह के नबी ने पूछा, हजरत जाबिर रावी हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा कि हबशा में तुमने जो अजीब और गरीब कोई बात देखी है ऐसी कोई बात मुझे सुनाओ। साहबा ने जो वाकिये देखे थे उनमें से एक वाकिया सुनाया, हमने ये वाकिया अल्लाह के नबी हमने ये देखा कि एक बूढ़ी औरत अपने सर पर घड़ा लिए जा रही थी, कुछ शरीर अवबाश लड़कों ने उस औरत के घड़े पर पत्थर फेंके गिरा दिया, तोड़ दिया, बर्बाद कर दिया, और जब वो गिर गई या उसका घड़ा गिर गया और बर्बाद हो गया तो सारे के सारे लड़के खड़े होकर हंसते रहे, हंसने लगे। जब उनको हंसते हुए उसने देखा तो उस खातून ने एक बात कही, हबशा वहां इस्लाम नहीं, अभी वहां इस्लाम नहीं, ईसाइयत की बची कुची तालीमात, मुहर्रफ ईसाइयत की बातें वहां हैं। वहां उस बूढ़ी औरत ने कहा कि आज तुम मुझे बेबस देख रहे हो, याद करो एक दिन वो भी होगा जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला हिसाब किताब के लिए बैठेगा, कियामत के मनाजिर का तज़किरा करने के बाद उसने कहा वहां मैं देखूंगी कि मैं कितनी बाइख्तियार रहूंगी, तुम कितने बेबस रहोगी। ये वाकिया जब उन्होंने सुनाया नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कैफ युकद्दिसुल्लाहु कौमन ला युखदु लिज़ईफिहिम मिन शदीदिहिम, अल्लाह के नबी ने फरमाया ऐसी कौम को अल्लाह इज्जत वाला कैसे बना सकता है जिस कौम में कमजोर पे जुल्म होता हो और ताकतवर से उसका हक लेकर देने वाला कोई ना हो। यानी दुनिया के अंदर इंसानियत पर जुल्म हो रहा है और इंसान अगर इंसानों की मदद के लिए खड़े नहीं होंगे अल्लाह ताला की रहमतें भी इस दुनिया पर नहीं उतरेंगी। मुस्लिम कौम का आपस में एक दूसरे पर जुल्म हो और मजलूम का हक लेने के लिए जालिम से कोई लोहा नहीं लेता, सामने नहीं आता, इस्लामी शरीयत की नजर में ऐसी सूरत में अल्लाह ताला इज्जत और सरबुलंदी के फैसलों को रोक लेता है। इसीलिए भाइयों
दूसरी अहम बात ही याद रखना कि गैर जानिबदार बनकर हमेशा रहोगे तो इसे गैर जानिबदारी नहीं कहते हैं। इस्लामी शरीयत की नजर में कहीं ना कहीं यह जालिम के साथ हिस्सेदारी बन जाती है। कम से कम फर्ज किफाया अदा करने के लिए कुछ लोगों को जुल्म को रोकने के सिलसिले में अपना इकदाम करना चाहिए। यह दूसरी अहम तालीम है। तीसरी तालीम, इस्लामी शरीयत हम और आपको यह देती है कि अल्लाह ने इख्तियार दिया है, ताकत दी है, आप ताकतवर हैं, आपके पास इख्तियार है, इख्तियार है जिस सतह में आप हैं, और आप जालिम का हाथ पकड़ सकते हैं, जालिम को रोक सकते हैं, तो जालिम को रोकिए। जुल्म से रोकना इस्लामी शरीयत की नजर में यह तीसरा रास्ता है जिससे आप मजलूम की मदद कर सकते हैं। रोके आप जालिम को कि जुल्म मत करो, हटो, बचाओ, दूर करो, लोगों को अलग करो, बताओ, कहो कि नहीं तुम ये नहीं कर सकते। वो ताकत इस्तेमाल कर रहा है, वो जबान इस्तेमाल कर रहा है, वो कुछ और इस्तेमाल कर रहा है, वो जिस अंदाज से भी जुल्म कर रहा है उसे रोको उसके जुल्म से। अपना इख्तियार इस्तेमाल करो, अपनी ताकत इस्तेमाल करो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। ला युस्लिमुहु वला यखदुलु या ला यखदुलुहु वला युस्लिमु, मुसलमान मुसलमान का भाई है, वो अपने मुसलमान भाई को बेसहारा नहीं छोड़ सकता और ना ही लुल्ला वालों के रहमो करम पे छोड़ सकता है, दुश्मन के रहमो करम पर भी वो नहीं छोड़ता। ला यखदुलु, उसकी मदद से हाथ भी नहीं खींच सकता, वला युस्लिमु, और ना ही दुश्मन के रहमो करम पर उसे छोड़ सकता है। जालिम का हाथ अगर आपके पास इख्तियार इख्तदार है तो आपको रोकना चाहिए। यह तीसरी अहम तालीम। और चौथी अहम तालीम मजलूम की मदद के सिलसिले में इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह दी है कि अगर हम जालिम को रोक नहीं सकते, ताकत इतनी नहीं हमारे पास कि हम ताकत के बल पर उसे रोक सकें, अपने असर और रसूख की बुनियाद पर रोक सकें, हम जालिम के मजलूम के दरमियान खड़े हो जाएं कि तुम जुल्म नहीं कर सकते, अगर यह हम नहीं कर सकते तो कम से कम इस्लामी शरीयत हम और आपको यह कहती है कि अपनी जबान से जालिम को मना करो, रोको, नसीहत करो, उसको डांटो डपटो, से जो हो सकता है करने की कोशिश करो। जालिम को याद दिलाओ कि ताक हमेशा ताकतवर ही की नहीं चलती। जालिम को याद दिलाओ कि यह बात हमेशा तुम्हारे हक में नहीं जाएगी, हालात हमेशा एक जैसे नहीं रहते और हालात हमेशा एक ही आदमी के फेवर में नहीं हुआ करते। याद दिलाओ उस आदमी को कि तुम्हारे ये वाला हालात बदलने वाले हैं, तुम्हारे ये हालात बदलने वाले हैं, ज्यादा दिन तक तुम ताकतवर नहीं रहोगे, हो सकता है आज तुम्हें कंट्रोल हो सकता है आज तुम्हारे हाथ मौका आया हो, कल सामने वाले के हाथ में भी मौका आ सकता है। आज उसके साथ जो मामला कर रहे हो, सोचो कल वही मामला तुम्हारे साथ अगर करने पर आ जाए तुम पे क्या बीतेगी। आज जितना जुल्म तुम एक मजलूम पे कर रहे हो, कल मजलूम के हाथ अगर मौका आया और उसने पलट कर अपने तुम्हारे बराबर का मामला किया, और आमतौर पर बराबर का मामला नहीं होता, मामला जितना मौका उतना फायदा उठाया जाता है, सोचकर मामला करना कि आज जुल्म कर रहे हो, कल अगर मजलूम ताकतवर हो गया तो फिर जालिम का क्या होगा। तुम्हें सबसे पहले अपने अंजाम की फिक्र करनी चाहिए, जबान से रोको, याद दिला उस आदमी को, और अगर वो नहीं तो फिर कम से कम आखिरत की याद दिलाओ कि याद रखो इस दुनिया में अल्लाह अगर पकड़ ना करे, और अल्लाह करता है, अल्लाह ने यह बात बयान फरमाई नबी अलैहिस्सलाम की जबानी कि जुल्म ऐसा गुना है कि जिसकी सजा आखिरत से पहले अल्लाह ताला दुनिया में भी देता है। तो ये बात याद रखें कि अगर अल्लाह जुल्म की पक्की सजा नहीं दे रहा है, जालिम को लग रहा है कि मुझे कोई पकड़ने वाला नहीं, तो फिर कम से कम याद रखो रोजे कयामत तुम्हें पाई पाई का हिसाब देना होगा। तुम्हारी जबान से निकलने वाला एक लफ्ज, तुम्हारी जबान से निकलने वाला एक कलीमा भी अगर किसी के हक में जुल्म बन जाए, रोजे कियामत जब तक हिसाब नहीं दे लोगे और हिसाब में अपनी नेकियां नहीं लौटा दोगे, और नेकियां नहीं तो सामने वाले के गुनाह अपने सर नहीं ले लोगे, रोजे कियामत छुटकारा मिलने वाला नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने यहां तक फरमाया कि यहां दुनिया के अंदर जानवर आपस में लड़ते हैं, एक बकरी सींगदार बकरी ने बगैर सींग वाले बकरे को भी अगर मारी होगी सींग ना, आपको मालूम है जानवरों का हिसाबो किताब नहीं, इंसानों का जिन्नों का हिसाबो किताब, जन्नत जहन्नम के फैसले ये इनके लिए, इंसानों के लिए, जिन्नों के लिए, लेकिन अगर
एक बकरी जो सींगदार है, बगैर सींग वाली बकरी को सींग मारी हो, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया रोज़े क़ियामत अल्लाह इन दो बकरियों को भी उठाएगा, और जो मजलूम बकरी थी, बगैर सींग वाली बकरी थी, उसका हक सींग मारने वाली बकरी से अल्लाह दिलाएगा, और दिलाने के बाद ही अल्लाह मुआमलात खत्म करेगा। अल्लाह ताला का रोज़े क़ियामत का इंसाफ इतना सटीक, इस कदर ज्यादा टू द पॉइंट होगा कि जर्रा बराबर कोई मजलूम अपनी मजलूमियत के साथ महरूम नहीं रहेगा, और जरा बराबर जालिम अपने जरा बराबर जुल्म के साथ नजात पाने वाला नहीं होगा। उस रोज़े क़ियामत को याद दिलाओ, इस उम्मत का मुफलिस वो होगा, नबी अलैहिस्सलाम के अल्फाज में, जो रोज़े क़ियामत आएगा बड़ी नमाजें लेकर आएगा, बड़े सदकात और खैरात लेकर आएगा, बड़े रोजे लेकर आएगा, लेकिन जालिम होगा तो जुल्म के बदले के तौर पर यह सारी नेकियां भी लोगों में बांट देगा, सामने वालों के गुनाह अपने सर लेकर जहन्नम रसीद होगा। नबी ने फरमाया ये मेरी उम्मत का मुफलिस है, ये जालिमों का वो अंजाम है जो जालिमों को याद दिलाना जाना चाहिए, इस दुनिया के अंदर याद दिलाना चाहिए कि तुम अगर जरा बराबर भी जुल्म करोगे तो फिर तुम्हें ये याद रखना है कि तुम्हारा अपना अंजाम इतना बुरा होने वाला है। यह चौथी तालीम है। पांचवी तालीम मजलूम की मदद के सिलसिले में जो हम और आपको करनी चाहिए वो ये कि देखिए, एक बात हम आमतौर पर भूल जाते हैं, कई बार मजलूम अपनी शिकायत लेकर आता है, उसकी मजलूमियत सुन लेना और उसके लिए तसल्ली के दो बोल बोल देना, हमदर्दी की दो बातें कर लेना, यह खुद भी मजलूम की बहुत बड़ी मदद है। आप बहुत कुछ नहीं कर सकते, कम से कम आप मजलूम की के जुल्म की दास्तान सुन ले, थोड़ी सी तो वक्त निकाल ले, उसकी बात सुन ले, उसकी तकलीफ सुन ले, और सुन लेने के बाद आप कुछ नहीं कर सकते, कम से कम हमदर्दी के दो बोल बोल दे। आप ये कहें कि सब्र कर लो, आप ये कहें कि अल्लाह आपकी मदद करे, आपके साथ जितना आप बता रहे हैं लग रहा है आपके साथ बहुत ज्यादती हुई है, अल्लाह आपकी मदद करे, तसल्ली के दो बोल बोल दे, बताएं दुनिया में यह सब कुछ होता रहता है। आखिर आप ये बात याद रखें, मजलूम की बात सुन लेना, हमदर्दी के दो बोल बोल देना, ये खुद भी मजलूम की बहुत बड़ी मदद। हमारे समाज में ये भी नहीं होता, कई बार तो ऐसा होता है कि मजलूम की बात सुनने के बाद हमदर्दी तो दूर की बात है, एक तो खामोशी, फिर उसके बाद उल्टे उस पर हम तबसरे करते। नहीं, आदमी भला है बुरा है उससे कते नजर जब सामने अपनी मजलूमियत की दास्ता लेकर आ रहा है, आप फैसला नहीं कर रहे, फैसला मत करें, फैसले के लिए दोनों तरफ की बात सुननी, लेकिन हमदर्दी आप कर सकते हैं, वो अपने आप को आपको अपना खैरखा समझ कर आ रहा है, आप खैरखा ही कीजिए, उसकी हमदर्दी के दो बोल बोलिए उसके सामने। यह पांचवी बात है जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। छठी बात, अगर आपके अंदर ताकत ना भी हो लेकिन इतनी हिम्मत है कि आप जालिम से जाकर मुतालबा कर सकते हैं कि मजलूम का हक दे दे, मजलूम को उसका हक वापस कर दे, तो जुल्म ना कर, हकदार को हक अदा कर दे, अगर आप आगे जाकर बात कर सकते हैं, लड़ना जरूरी नहीं, यानी मजलूम की मदद का मतलब जालिम से लड़ना जरूरी नहीं, लड़े बगैर भी आप मजलूम के हक का मुतालबा कर सकते हैं, आप कीजिए कि यह भी एक तरीका है मजलूम की मदद करने का। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक वाकया आपको बताता हूं। ये वाकया सीरत निगारों ने नकल किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी दावत और तबलीग का काम मक्का में शुरू किया था, यानी अल एलान दावत का मरहला भी शुरू ही हुआ था कि मक्का के मुशरिक अल्लाह के नबी और आपके सहाबा पे जुल्म और ज्यादती करते ही थे। हुआ ये कि बाहर से एक बद्दू आदमी अपनी कुछ तिजारत का सामान लेकर आया, अबू जहल ने वह सामान खरीद लिया, खरीद लिया, मोल तोल किया, और सामान लेने के बाद जब कीमत देने की बात आई, अबू जहल ने कहा नहीं दूंगा, जाओ क्या कर सकते हो। ऐसा होता है ना हमारे समाज में भी, ताकतवर लोग कमजोर से जब मामला करते हैं समझते हैं कमजोर कहीं भी जाएगा, मेरे अपने लोग हैं, मैं सबसे मामला संभाल लूंगा, जमझम कर आदमी कहता है जाओ जहां जा सकते हो मैं देख लूंगा। वही बात अबू जहल ने कही, कहा जाओ जहां जा सकते हो मैं नहीं देने वाला। अब वो मजलूम बेचारा परेशान होकर आया मस्जिद हराम में, कुरैश के लोग बैठे हुए थे, उनसे कहने लगा कि मेरा हक अबू जहल ने ले लिया, सामान खरीद लिया, कीमत दे नहीं रहा है और मेरी कीमत देने से मना कर रहा है, आप लोगों से दरखास्त है कि मेरा माल दिला दें। अब ये जालिम खुद भी जानते हैं, उन्हीं में से है ना, ये हमारे समाज में जहां जहालत होती है, जाहिलियत जहां होती यही होता है, बड़े अगर जुल्म करे तो सारे बड़े एक साथ हो जाते हैं, यही उन मुशरिकों ने किया। क्या किया पता है आपको इन जालिमों ने? एक मौका ये किया, एक तो मदद नहीं की, उसके अलावा अल्लाह के नबी मस्जिद हराम ही में बैठे हुए थे उस तरफ, उन्होंने वो कहा उन साहब के पास जाओ, अल्लाह के नबी का भी मजाक उड़ाना चाहते हैं, अल्लाह के नबी का भी मजाक बनाना चाहते हैं। क्यों?
इसलिए कि जानते कि अबू जहल तो नबी को मौत तकलीफ देने में लगा हुआ है, अब मोहम्मद कहां जाएंगे मदद लेने के लिए, और अगर मदद लेने के लिए गए भी तो अबू जहल कहां उनको बख्शेगा। बड़ा अच्छा मौका है, का एक काम करो फुला साहब के पास जाओ, वो जो बैठे हैं वो तुम्हारी मदद करेंगे। ये भोला आदमी गया अल्लाह के नबी के पास, अल्लाह के नबी ने पूरा माजरा सुना तो कहा चलो उठो। ये देखो ये होता है मोमिनाना किरदार, ये होता है नबी किरदार के अल्लाह के नबी उठा कहा आओ मेरे साथ, गए और जाकर अल्लाह के नबी ने अबू जहल के दरवाजे के सामने घर के सामने खड़े होकर दरवाजा खटखटाया। खटखटाने के साथ दरवाजा खुला, अबू जहल ने देखा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने खड़े और साथ में वो आदमी खड़ा है। अल्लाह के नबी ने कहा इस आदमी का जो हक है दे दो। अबू जहल चुपचाप अंदर गया, पैसा लाया दे दिया और खामोश अंदर चला गया। मुशरिकीन मक्का ने जब ये देखा कि मोहम्मद उस आदमी के साथ जा रहे हैं, पीछे से एक आदमी को भेजा जाओ देखो अबू जहल क्या सुलूक मोहम्मद के साथ करता है। उस आदमी ने यह मंजर देखा, आकर कहा मैंने बड़ी अजीब और गरीब बात देखी, अबू जहल ने मोहम्मद के दरवाजा खटखटाने के साथ दरवाजा खोला और उसका माल उसे दे दिया। थोड़ी देर बाद अबू जहल आया, मुश्किन ने पूछा कि क्या हुआ, ये क्या हम सुन रहे हैं कि तुम इतने कमजोर पड़ गए। अबू जहल ने कहा कि मैं तुम्हें बता नहीं सकता मुझ पर क्या गुजरी, मोहम्मद ने जब मेरा दरवाजा खटखटाया ना, मोहम्मद ने जब मेरा दरवाजा खटखटाया, जैसे ही उन्होंने दरवाजा खटखटाया मेरे दिल में ऐसा रोब भर गया, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। और जब मैंने दरवाजा खोला तो सामने मोहम्मद खड़े थे, लेकिन उनके पीछे से मुझे ऐसे लगा कि एक बहुत बड़ा ऊंट अपना मुंह खोले हुए आगे बढ़ रहा है, अगर जरा भी देर करूंगा वो ऊंट मेरी खोपड़ी ले लेगा और मुझे खत्म कर देगा। इसीलिए फौरन गया और जाकर मैंने पैसे लाकर लौटा दिए। सुभान अल्लाह भाइयों, जालिम ताकतवर होता है और मजलूम मजलूम के साथ ही बजाहिर कमजोर होते हैं, लेकिन अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है। आप अपने आप को कमजोर ना समझें, कुछ नहीं तो आखिरी हद यह है कि आप जालिम से जाकर यह कहें मजलूम का हक उसे लौटा दे, मजलूम का हक उसे लौटा दे, कम से कम इतनी बात आप करें। यह इस्लामी शरीयत मजलूम की मदद करने का एक तरीका बताती है, यह छठा रास्ता। सातवां तरीका जिससे हम मजलूम की मदद कर सकते हैं, और वो तरीका ये है कि मजलूम के हक में दुआ किया करें। हम कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम जो मुसब्बिबुल असबाब है, जिसके हाथ में सारी बातें हैं, नफा नुकसान के सारे फैसले जिसके हाथ और इख्तियार में हैं, उस रब्बुल जलाल से दुआ करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का से हिजरत करके अल्लाह के नबी आ गए, मक्का के मुशरिकीन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले मुसलमानों को सताते थे, उन पर जुल्म किया करते थे, अल्लाह के नबी मदद नहीं कर सकते थे, अल्लाह के नबी नमाजों में खड़े होकर उन मजलूमों के हक में दुआ किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 सहाबा को शहीद कर दिया गया, कुनूत नाज़िला पढ़कर अल्लाह के नबी ने अपने मजलूम सहाबा के हक में दुआ और जालिम के हक में बददुआ की अल्लाह के नबी ने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमजोर मुसलमान जिन पे जुल्म ढाया जाता था उनकी ताईद और नुसरत के लिए अल्लाह के नबी ने दुआ की, अल्लाहुम्मा अंजी अंजी अलवलीद इब्न अलवलीद, अल्लाह ताला वलीद इब्न वलीद को नजात दे देना, अल्लाह ताला सलमा इब्न हिशाम को नजात देना। अल्लाह के नबी ने मजलूम के हक में दुआ की, यह भी एक रास्ता है मजलूम की मदद करने का। और आज के इस खुतबे में एक आखिरी बात आपके सामने जिक्र कर दूं, मजलूम की एक बहुत बड़ी मदद है जिसकी तरफ से हम और आप अक्सर गफलत बरतते हैं, वो क्या है। देखिए कई बार ऐसा होता है कि एक जालिम मुझ पर जुल्म कर रहा है, मैं मजलूम हूं, अब इस मजलूमियत की शिद्दत में मुझे शिकायत जालिम से होनी चाहिए और बजा है, लेकिन कई बार आदमी जुल्म की शिकायत जालिम के बारे में करते करते कई बार शिकायत अल्लाह के बारे में करने लगता है, अल्लाह को बुरा भला कहने लगता है, अल्लाह के बारे में गलत जबान इस्तेमाल करने लगता है। ऐसे मौके पे होता क्या है आपको मालूम, हकीकत अगर आप देखें उस मजलूम पर जो मुसीबत जालिम की तरफ से आई उससे बड़ी मुसीबत वो है जो ये जुल्म की शिकायत के नाम पर अल्लाह के बारे में बदगुमानी, अल्लाह के बारे में शिकायत, अल्लाह ताला के बारे में बदजबानी, या अल्लाह ताला के बारे में कोई भी गलत कलीमा कह देना, या ये कह देना कि इस दुनिया के अंदर अल्लाह भी मजलूमों के साथ नहीं, अल्लाह भी मजलूमों का साथ नहीं देता, अल्लाह भी जालिमों के साथ नजर आता है, ऐसे जालिमाना काफिराना जुमले कहना इस्लामी शरीयत की नजर में बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह के बंदो, मजलूम की एक बहुत बड़ी मदद यह है कि जब वो जुल्म की हालत में है तो उसे यह नसीहत किया करें कि देखो तुम्हारी दुनिया जा रही है, लेकिन याद रखो ये आजमाइश है,
इस आजमाइश पे अल्लाह के पास अगर अल्लाह चाहेगा तो हक दिला देगा, अगर हक ना भी दिलाए यहां से ज्यादा आखिरत में देगा, और अल्लाह ताला इस पर सब्र करने पर तुम्हें अजर देगा, अल्लाह के पास तुम्हें अजर मिलेगा। तुम सब्र करो, अल्लाह से बदगुमान मत हो, ये दुनिया है, यही सारे फैसले नहीं होते। एक मजलूम की मदद ये भी करो कि उसकी मुसीबत उस जुल्म तक रुक जाए, ये मुसीबत उसकी आखिरत की तबाही का जरिया ना बन जाए। उसे नसीहत करना, उसको हिम्मत अफजाई करना, उसकी हिम्मत बंधाना, और उसके साथ साथ जालिम के मुकाबले में अपना हक लेने के लिए डटे रहने, कमजोर ना पड़ने की हिम्मत अफजाई करना, इस्लामी शरीयत की नजर में मदद का एक बहुत बड़ा रास्ता। कई बार ऐसा होता है कि एक आदमी पे जुल्म जो हुआ है वो छोटा होता है, लेकिन इस जुल्म की शिकायत के नाम पर अल्लाह के बारे में, दीन के बारे में, या फुलां के बारे में, फुलां के बारे में, जिनका कोई जिम्मेदारी नहीं बनती, सबके बारे में आदमी बोलते बोलते खुद जालिम बन जाता है। जो जुल्म हुआ वो छोटा है, लेकिन जुल्म की शिकायत करते करते नाहक उस दर्जे तक आदमी चला जाता है कि वो नाहक दर्जे में जाने के बाद वो जालिम बन जाता है। हक के दायरे में रहकर अपने जुल्म की शिकायत करना यह मजलूम का हक है, लेकिन दायरे को क्रॉस करके अल्लाह के बारे में या ऐसे लोगों के बारे में जिनका तुम्हारे मामले से कोई लेना देना नहीं, उनके बारे में कुछ कहकर सुनकर तुम जालिम हो जाओ, ये उससे बड़ी मुसीबत है। इसीलिए मजलूम की एक मदद यह भी है कि उसे नसीहत किया करें, उसे सब्र की तलकीन करें, उसे अजर याद दिलाएं, उसे याद दिलाएं कि यह दुनिया ही सब कुछ नहीं, दुनिया में भी अल्लाह मदद करेगा। देर हो सकती है, अंधेर नहीं होगा अल्लाह ताला के दरबार में। हो सकता है ताखीर से मदद आए, लेकिन अल्लाह की मदद आएगी, और अगर यहां नहीं तो आखिरत में तो तुम्हें मिलेगा ही मिलेगा अल्लाह के पास से। ये नसीहत, ये याद दहानी एक मजलूम की बहुत बड़ी मदद है। हाजिने गिरामी, ये कुछ आठ रास्ते, ये आठ तरीके मैंने आज के इस खुतबे जुमा के लिए मुंतखब किए कि किसी भी मजलूम की अगर हम मदद करना चाहें अपनी अपनी इस्तेआत के मुताबिक, इन रास्तों से हम मजलूम की मदद कर सकते हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो कुछ हम कहते और सुनते हैं, कहने और सुनने से ज्यादा उसको समझकर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको जुल्म करने से बचा ले, और जो लोग मजलूम हैं अल्लाह ताला हमें उनकी मदद करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला फिलिस्तीन के जो मुसलमान मजलूम है, मुसलसल जिन पर जुल्म चला आ रहा है, अल्लाह उनकी मदद फरमाए, जालिमों की पकड़ अल्लाह ताला करे। अल्लाह ताला हम और आपको अपने समाज और मुआशरे में भी जुल्म करने से रोके, जालिमों के साथ खड़े होने से रोक ले, मजलूम का साथ देने वाला बनाए, मजलूम को उसका हक दिलाने वाला बनाए। अल्लाह ताला जब तक हम और आप दुनिया में हैं उसकी बंदगी करने वाला बनाकर रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। हम में से जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाए, जो परेशान हाल हैं अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमाए, जो बीमार हैं उनको अल्लाह ताला शिफाए कामिला आजिला नसीब फरमाए, जो कर्जदार हैं उनकी कर्ज की अदायगी के असबाब मुहैया फरमाए, और जो लोग किसी भी मुसीबत में मुबतला है उस मुसीबत से छुटकारे का रास्ता अल्लाह ताला निकाल दे। अल्लाह ताला जानो माल इज्जत और आबरू की हिफाजत नसीब फरमाए, और उन सबसे पहले और उन सब के साथ ईमान की हिफाजत नसीब फरमाए। हमारी और हमारे अगली नस्लों के दिनों ईमान का तहफ्फुज़ अल्लाह ताला फरमा दे। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।